अगर आप सोशल मीडिया के लिए कंटेंट बनाते हो तो वीडियो को स्मार्ट और एंगेजिंग बनाने के लिए एसएफएक्स यानी कि साउंड इफेक्ट्स का तड़का लगाना बहुत जरूरी है। और मैं आपको एक ऐसी सीक्रेट वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जहां पे आपको मिलेंगे 30,000 प्लस साउंड इफेक्ट्स, वो भी एब्सोल्युटली फ्री। बस एक कंडीशन है, ये फ्री सिर्फ उन क्रिएटर्स के लिए है जो कि सोशल मीडिया के लिए कंटेंट बनाते हैं। अगर आप कमर्शियल वर्क करते हो तो उसके लिए मैं अलग वीडियो लाऊंगा। अब करना क्या है, सिंपली गूगल पे जाके सर्च करो बीबीसी साउंड इफेक्ट्स और पहले लिंक पर क्लिक कर दो। वहां आपके हर तरह के साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, कैटेगरी और मूड वाइज, चाहे एम्बियंट हो, एक्शन हो या फंकी, सब कुछ अवेलेबल है। बेस्ट पार्ट, कोई साइन अप की जरूरत नहीं है, बस सुनो, डाउनलोड करो और अपने कंटेंट में यूज करो। सब्सक्राइब करें टेक सेवर को ऐसे इन्फॉर्मेटिव टेक कंटेंट के लिए।